मुझसे पूछा गया, विवाह क्या है? विवाह एक ऐसा गठबंधन है जिसमें दो व्यक्ति मिलकर उन समस्याओं को सुलझाने का प्रयास करते हैं जो पहले कभी थी ही नहीं। विवाह एक खूबसूरत जंगल है जहाँ बहादुर शेरों का शिकार कोमल हिरणियां करती हैं। शादी मतलब आप मुझे नसीब से मिले हो से लेकर नसीब फूटे थे जो तुम मिले तक का सफर है। आप रहने दीजिए से लेकर मेहरबानी करके आप तो रहने ही दो तक का सफर है। तेरे जैसा कोई नहीं से लेकर तेरे जैसे बहुत देखे हैं तक का सफर है। कहाँ गई थी जान से लेकर कहाँ मर गई थी तक का सफर है। अजी सुनते हो से लेकर बहरे हो गए हो क्या तक का सफर है। शादीशुदा जिंदगी कश्मीर जैसी है, खूबसूरत तो है पर आतंक बहुत है।